हमारा दिल सवेरे का सुनहरा जाम हो जाए, चिरागों की तरह आंखें जले जब शाम हो जाए। कभी तो आसमां से चांद उतरे जाम हो जाए, तुम्हारे नाम की एक खूबसूरत शाम हो जाए। अजब हालात थे यूं दिल का सौदा हो गया आखिर, मोहब्बत की हवेली जिस तरह नीलाम हो जाए। समंदर के सफर में इस तरह आवाज दे हमको, हवाएं तेज हों और कश्तियों में शाम हो जाए। मुझे मालूम है उसका ठिकाना फिर कहाँ होगा, परिंदा आसमां छूने में जब नाकाम हो जाए। उजाले अपनी यादों के हमारे साथ रहने दो, न जाने किस गली में जिंदगी की शाम